इस लड़के को हर रात 12 बजे अपने पड़ोसी के घर से मांस पकाने की आवाज आती थी, जिसकी बदबू इतनी ज्यादा तेज थी कि लड़के को उल्टी हो जाया करती थी। वो इस बारे में इंटरनेट पर सर्च करने लगता है, लेकिन वहाँ पर उसे कोई भी जवाब नहीं मिलता। इसलिए एक दिन वो लड़का अपने पड़ोसियों के घर में झांक कर देखने लगता है, तो उसे उसकी खिड़की के बाहर कई सारी आवारा बिल्लियां नजर आती हैं और पड़ोसी उनको भगाने की बजाय मांस खिला रहा था। ये देखकर वो लड़का सोच में पड़ जाता है कि आखिर इतनी सारी बिल्लियां उसके घर के बाहर क्यों इकट्ठा हो रही हैं। इसलिए वो एक बिल्ली की पॉटी को उठाकर अपने पास रख लेता है और अगले दिन उसे लैब में ले जाकर टेस्ट के लिए दे देता है। जब उसकी रिपोर्ट आती है तो वो लड़का काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि उसमें किसी इंसान का नाखून था। ये सुनकर वो लड़का और भी ज्यादा उत्सुक हो जाता है और अपने पड़ोसी को रंगे हाथों पकड़ने का फैसला करता है। वो कमरे की लाइट बंद करके 12 बजने का इंतजार करने लगता है। जल्द ही 12 बज जाते हैं और उसके पड़ोसी के घर से आवाज आना शुरू हो जाती है। लड़का चुपचाप से वेंटिलेशन का पाइप हटा देता है और अपने फोन की रिकॉर्डिंग चालू करके उसे पड़ोसी के घर में डाल देता है। लेकिन जब थोड़ी देर बाद वो अपने फोन को बाहर निकालकर रिकॉर्डिंग चेक करता है तो वहाँ पर उसे एक लड़की